अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू द न्यू व्लॉग। आज हम आए हैं लव लेक्स में, दुबई साउथ की साइड पर ये लोकेटेड है और ये मैन मेड लेक्स हैं और जितना भी एनवायरनमेंट आप देखेंगे सब मैन मेड है और प्योर नेचर है। यहाँ पर कोई इवन रोड्स तक भी यहाँ पे कंस्ट्रक्ट नहीं किए गए। बहुत सारी फैमिलीज़ आती हैं, डेली आती हैं, 24/7 ये ओपन रहता है। और जो दुबई गवर्नमेंट है वहाँ उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है कि ज़्यादातर यहाँ पर वाइल्ड लाइफ है, मतलब आपको नदियाँ देखने को मिलेंगी, बीच में फ़िशेस हैं और कई इकसाम फ़िशेस की छोड़ी गई हैं, यहाँ पर आबाद की गई हैं। और इसके अलावा आपको 100 से 170 जो इकसाम है वो खाली परिंदों की मिलेंगी और ये परिंदे यहाँ पर आज़ाद हैं जो घोंसले बना कर रहते हैं। और बतखें छोड़ी गई हैं, बहुत सी किस्म के रेप्टाइल्स हैं और बाकी दूसरे किस्म के यहाँ पर जो है जानवर ये आबाद किए गए हैं। तो हम विज़िट करेंगे लव लेक का भी और लव लेक के बाहर भी जो यहाँ पर जंगलात हैं वहाँ का भी विज़िट करेंगे। तो उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो को एंड तक देखिए और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, कुछ और इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर कोई भी शॉप या रेस्टोरेंट नहीं है और जो लोग जो फैमिलीज़ पिकनिक का प्लान कर रही हैं, जो यहाँ पर फर्स्ट टाइम आएंगे, वो अपने साथ खाने पीने का सामान लेकर आएँ ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। जो भी लोग आते हैं वो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि यहाँ पर कोई भी लिटर बिन इंस्टॉल नहीं है, मतलब कचरा फेंकने के लिए कोई भी जगह नहीं है। तो जो भी कचरा है कोशिश करनी है आपने अपने साथ लेके जाना है और यहाँ से बाहर लेकर जाकर कहीं पे भी आप डंप कर सकते हैं। यहाँ पर कचरा फेंकने की इजाज़त नहीं है। इसके अलावा आप कैंपिंग कर सकते हैं, बारबेक्यू के लिए स्पेशल स्पॉट्स बनाए गए हैं और बहुत सारी, क्योंकि यहाँ पर वाइल्ड लाइफ है, स्पेशली हिरन जो यहाँ पर घूमते हैं, आज़ाद घूमते हैं। तो जब भी आपने ड्राइव करनी है आपने थोड़ा देखभाल करनी है इस चीज़ की कि कोई भी हिरन है आपकी गाड़ी से ना टकराए। ये मैं एहतियातन आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैंने ख़ुद विटनेस किया। बहुत सारे हिरन हैं यहाँ पर जो घूम रहे होते हैं। जो लोग साइकिलिंग का शौक़ रखते हैं उनके लिए एक ट्रैक सा बनाया गया है जो लव लेक की तरफ भी आता है। वो बहुत लंबा ट्रैक है। बहुत सारे लोग हैं जो साइकिलिंग करते हैं और लव लेक की साइड पर आते हैं। तो अगर आप भी साइकिलिंग का शौक़ रखते हैं तो ये स्पॉट आपके लिए दी बेस्ट है। अगर आप प्लान कर रहे हैं यहाँ पर विज़िट करने का तो आपने कोशिश करनी है इवनिंग के टाइम जाएं या अर्ली मॉर्निंग में जाएं ताकि किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना करना पड़े, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। वैसे अगर ओवरऑल देखा जाए तो विंटर सीज़न दी बेस्ट है यहाँ पर विज़िट करने का, जिसमें बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं फैमिलीज़ के साथ, बच्चों के साथ और सारी रात यहाँ पर कैंपिंग करते हैं, स्टे करते हैं, बारबेक्यू करते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको आप तक पहुंचाना चाहता था। अभी आप वीडियो को देखें और एंजॉय करें। Shattered when it took the hit. Oh, I can't imagine doing all that again, even for one night to see where it went. Here's the thing, you made your bed, I just got your stay out of my head. No, you can't bring us back from the dead, 'cause when you know, and when you don't, when it ends, it ends. When it ends, it ends.
catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my head. I know you'll always understand. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।
मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।